करके दिखाओ क्यूं दिखा दोस्तों को एकदम ताजी ताजी फिशे गाईस देखो एकदम ताजी फिशे तो आज हम फिश कड़ी रेसिबी बनाएंगे तो आप सभी कदर शेयर करेंगे इस दो आशा करती आप सभी वीडियो को पसंद करेंगे बहुत चलिये फिश कटिंग करके दिखाते आप सभी को देखो मेरे हस्बन कर रहे है फिश कटिंग2 पहला फिश के जीतने भी छीलके उन सभी को थोड़ा दीरे दीरे निकाल लेंगे पोसेस थोड़ा धीरे-धीरे, दोस्तो अभी तीश में नमठाटी लगा के एक दिया हमें, अभी हमारे कडाई पर तेल गरम हो गया, तो चलिए पताफ़ तीश के क्राई कर लेते हैं, तो दोस्तों की सोह करके सारे भीश कर लेते हैं, इसमी दिछाते हैं, से अपर हमारे सारी भीश होती ही, जो डाय करके लगाए, सबस्तों दिशाते हैं, काला जीरा और यहां पर हमने राई और लाल सुखर मिर्ची का पेस्ट कर लिया है तो पेस्ट भी हम इसमें डाल देंगे कि अच्छी रेसिटी बनती है गाई घर पे ऐसे सड़सो वाली सीच बनाएं आधी चमत हली पाउड़ा डाल दिया हम इसमें और यह स्वाद के अनुसर नमक बाइस देख सकते हो तुटे मतलब सर्षो का तेल जो टेल है ना सर्षो का तेल भी उपर आ गया तेल पूरा तेल बहार आ चुकिए अब इसमें हम डालेंगे पानी और फीर फीश डाल देंगे इसमें है ठोड़ा सबला आने के बाद जालो पानी सुखेंगे दूआर सब्स तो गाइस बस और पानेनी जालेंगे हम इतने पाने जालेंगे है तो गाइस लेसिप आप सब विकों बहुत परसंद आई ये बहुत टेस्थी वाली शर्सो वाली फिश बना रहें आज और यह हमारी फीश और यहां पर हम ले लिए एक लाल हरा मिर्च और एक हरी मिर्च दो ले लिए जारी है इसके अंदर पानी नी रखेंगे हलका गिरेवी जैसे रखेंगे तो गाइस देख सकते हो तकी आच्छी वाली फिश बर गए है तो घर दे जरूर टारली फिश्टी रेसिपी बनाए तारली फिश्टी रेसिपी तुस्तर इसमें गई अभी दो हडी मिर्च और उपर से डाल गए हरा धनिया ओ वाव इस नाइस लूक जाली में जाने के लिए बिल्कुल रेडी हो चुकी है तो आशा करती हूं आप सभी को फीच पसंद आ गई है तो फटफट फट अभी सस्क्राइब कर दो और लांक कर दो और comment जरूर करो की रिसी के कैसी लगी 300 फीश कर ली कैसी लगी आप सभी ओ गाईस देख लो हमारी फीश कितनी मस्त बनिये आज की ब्लॉग देख के आप सभी को मज़ा जाएगी तो प्लीज वीडियो को स्क्रीप ना करे फुल वीडियो देखें आप सभी आगे और भी अच्छी अच्छी आप सभी को देखने को मिलेगी तो जरूर फुल वीडियो देखें गाई दोस्तों आज के लंच में हैं सफेद राइस और पत्ते गोबी की सबजी और अभी ये सरसो वाली टरली फीश तो वीडियो पसंद सब्सक्र लाइक करें कमेंट करें शेयर करें अ झाल झाल